हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज तारीख है 13 नवंबर और ये मेरा सेकंड व्लॉग है। तो अभी मैं नहा चुका हूँ और टाइम हो रहा है 11 बजने में 15 मिनट है। और अभी मैं नहा चुका हूँ और मैंने पूजा भी कर ली है। तो चलो देख, अपने कॉलेज के कागज़ फोल्डर में रखता हूँ, अपने बैग फोल्डर इसमें जो कागज है वो बाहर निकाल देता हूँ। ये पासबुक हो गई, ये बिजली के बिल हो गए, ये आधार कार्ड और कागज और नहीं है। फोल्डर में चलो गाइस, तो अभी गाइस मैंने अमेज़ोन से कुरियर मंगाया था, तो ये अभी आ चुका है। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए पैकिंग खोलते हैं हम पहले। पैकिंग ओपन हो चुकी है और कुछ नहीं है। ये इसका बिल, तो ये बोट रोकर्स 255 प्रो, इस टाइप की इसकी पैकिंग है। तो चलो इसे ओपन करते हैं। तो चलो निकालते हैं इसको। बॉक्स तो ओपन हो चुका है, तो इसका भी साइड रखते हैं। तो इसके साथ एक USB केबल और ये बुक है एक, ये वारंटी कार्ड और ये इसकी मैनुअल। तो इसको साइड रखते हैं। और एक स्टिकर आया है, एक USB केबल, रखते हैं। चलो इसको निकालते हैं। अच्छा है, तो ये कुछ इस टाइप का है। तो चलो इसको फ़ोन से कनेक्ट करते हैं। और इसमें 3 बटन दे रखे हैं, 2 वॉल्यूम के और एक ऑन ऑफ का। तो चलो गाइस, इस ब्लॉग को यहीं एंड करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, वीडियो में कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, ऐसे सपोर्ट दिखाओ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।